एक घर में बहुत सारे चूहे रहते थे। वे बिल्ली के डर से हमेशा सहमे रहते। एक दिन सबने मिलकर एक सभा बुलाई। युवा चूहे ने सुझाव दिया, क्यों ना हम बिल्ली के गले में एक घंटी बांध दें। जब वह आएगी तो घंटी बजेगी और हम भाग जाएंगे। सभी चूहे खुशी से उछल पड़े। तभी एक बूढ़ा और समझदार चूहा खड़ा हुआ और बोला, पर एक बात बताओ, बिल्ली के गले में घंटी बांधेगा कौन? सभा में शांति छा गई। कोई भी चूहा अपनी जान जोखिम में डालने को तैयार नहीं हुआ। इस तरह उनका शानदार विचार केवल एक असंभव योजना बनकर रह गया। इससे हमें यह सीख मिलती है कि योजना बनाना आसान है, लेकिन उस पर अमल करना मुश्किल।